भंडारा जिले में पिछले एक हफ्ते से बारिश नहीं हुई थी, जिससे नागरिकों को भीषण उमस और गर्मी का सामना करना पड़ रहा था। हालांकि गुरुवार को आखिरकार बारिश ने जोरदार दस्तक दी और हर तरफ राहत की सांस लगी। सुबह से ही आसमान में काले बादल छाए हुए थे और दोपहर से तेज बारिश की शुरुआत हुई। इस बारिश ने नागरिकों को गर्मी से काफी राहत दी है। वहीं दूसरी ओर इस बारिश ने किसानों की खुशी दोगुनी कर दी है। खासकर धान की खेती करने वाले किसानों को इस बारिश से संजीवनी मिल गई है। पानी की कमी से परेशान किसान अब राहत महसूस कर रहे हैं। धान की खेती तो वैसे अच्छी ही थी, लेकिन पर्याप्त पानी नहीं मिलने से किसान चिंतित थे। हालांकि इस जोरदार बारिश से अब किसानों की समस्या का समाधान तो हो गया है, लेकिन जोरदार बारिश के साथ ही नदी नालों का जलस्तर बढ़ने से निचले इलाके में बाढ़ का खतरा भी बढ़ गया है।